हंसी हो गई रे दीदी। किसने दी भाई इसको गाली? नहीं नहीं गाली नहीं दी, गाली नहीं दी, वो बड़ी देर से ना गा रही है ना तो थोड़ा उनके गले शर्म है। लो जी मैडम जी, गाली भी हाजिर है। गले में ना खरखरी लग गए उनके। पानी पी लो। ये पीछे वाले तेरे शायद। हाँ बाबा वही दे रही है। वही दे रही है। मैं गाली नहीं देती, मेरे सास भी अच्छे है ना। अरे आज की हमारी गायकारी है, घर से आने नहीं देते, हम लोगों को सपोर्ट करते, हम लोग आज पहले हम अब से बाहर नहीं निकलते थे।